गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, माई सेल्फ संजय कुमार, असिस्टेंट प्रोफेसर, SNKP गवर्नमेंट कॉलेज, नीमका थाना। इन प्रीवियस क्लास वी डिस्कस अबाउट फाइटोल टर्पीन। फाइटोल इज ए वेरी यूजफुल कंपाउंड विच इज द मेन पार्ट ऑफ विटामिन के, विटामिन ई, क्लोरोफिल एटसेट्रा। टूडे वी डिस्कस अबाउट एबायोटिक एसिड। यू सी द स्ट्रक्चर ऑफ एबायोटिक एसिड हियर। इट इज ए ट्राइसाइक्लिक कंपाउंड विच हैव वन कार्बोक्सिलिक ग्रुप एंड हैव थ्री किरल सेंटर। It also have one isopropyl side chain. Abiotic acid, also known as abiotinic acid or silvic acid, is an organic compound that occurs widely in trees. It is the primary component of resin acid. It is isolated from rosin, the solid portion of the oleoresin of conifers trees. Abiotic acid have melting point between 172 to 175 degree centigrade. It is a diterpenoid. It has a role as a plant metabolite. It is an abiotin diterpenoid and a monocarboxylic acid. It is a conjugate acid of an abiotate. It is a tricyclic compound. And we talk about the source of abiotic acid. It is found in Pinus insularis, Khasi pine, Pinus cassia, Royal Pinus strobus, Eastern white pine and Pinus सिल्वेस्ट्रिस स्कॉट्स पाइन। तो मेनली क्या है इसका सोर्स? पाइन्स है। तो पाइन जो रेजिन है उसका रेजिन ऑयल होता है, तो उसके उससे क्या बनता है? रोजिन। तो रोजिन से मेनली ये एबायोटिक एसिड हमें प्राप्त होता है। एबायोटिक एसिड इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम ट्री रोजिन। रोजिन आल्सो कॉल्ड कोलोफोनी और ग्रीक पिच इज ए सॉलिड फॉर्म ऑफ रेजिन obtained from pines and some other plants, mostly conifers, produced by heating fresh liquid resin to vaporize the volatile liquid terpene components. It is semi-transparent and varies in color from yellow to black. At room temperature, rosin is brittle, but it melts at stove top temperature. It simply consists of various resin acids, especially abiotic acid. तो mainly जो बात करें हम abiotic acid mainly found किसमें? जो pine resin होता है और resin से क्या मिल रहा है हमें? Rosin. तो rosin के अंदर especially abiotic acid हमें मिल रहा है. Uses. Rosin has been used for centuries for caulking ships, caulk or less frequently caulking. Caulking का मतलब ऐसा सबस्टांस जो सील joints और जो लीकेज होता है structures में, pipes में, उसको joint करने के या sealing करने के लिए काम लिया जाता है, तो rosin इसमें use लिया जाता है. Rosin is an ingredient in printing inks, photocopying and laser printing paper, varnishes, adhesives, glues, soap, paper sieging, soda, soldering, fluxes and sealing wax. It is also rubbed on the bows of musical instruments to make them less slippery. Resin acid are converted into esters. जो इसके esters होते हैं resin acid के, वो ड्राइंग प्रॉपर्टीज होती है उनमें. तो ये किस में यूज होता है? पेंट्स, वार्निशेस एंड
liquors. Rosin has been used to depackage in grated circuits from their epoxy coating. Rosin can be used as glazing agent in medicines and chewing gums. Rosin and its derivatives also exhibit wide-ranging pharmaceutical applications. Rosin derivatives show excellent film forming and coating properties. They are also used for tablet film and enteric coating purpose. Rosin have also been used to formulate micro capsule and नैनो पार्टिकल्स. जो टैबलेट्स होती है और जो कैप्सूल्स होते हैं ऊपर के उनके ऊपर जो कोटिंग होती है तो उनके अंदर स्पेशली जो फार्मास्यूटिकल पर्पज के लिए उनके लिए रोजिन का यूज होता है. तो रोजिन जो या एबियोटिक एसिड की बात करें तो उसका वेरियस एप्लीकेशंस जो हमने यहाँ डिस्कस किया है. नाउ वी टॉकिंग अबाउट स्ट्रक्चर एलिसिटेशन. क्योंकि हमारे जो एग्जाम के हिसाब से देखें तो इसका स्ट्रक्चर एलिसिटेशन इज मेन पार्ट होता है. तो फर्स्टली कोई भी अननोन कंपाउंड होता है उसका हम क्या करते हैं, मोलिकुलर फॉर्मूला डिसाइड करते हैं. इसका मोलिकुलर फॉर्मूला है C20H30O2. तो ये कहाँ से डिसाइड करते हैं, जो मैंने हर क्लास में बताया आपको, एलिमेंटल एनालिसिस और मास स्पेक्ट्रोमेट्री की हेल्प से हम इसका मोलिकुलर वेट और मोलिकुलर फॉर्मूला और अन्य टेक्निक्स हम इसमें यूज लेते हैं. अब बात करें जैसे इसमें जो ऑक्सीजन एटम है, जो दो ऑक्सीजन एटम उनकी नेचर क्या है, तो हमने स्ट्रक्चर में देखा कि जो एबेटिक एसिड में जो टू ऑक्सीजन एटम होते हैं किस फॉर्म में होते हैं, कार्बोक्सिलिक ग्रुप की फॉर्म में होते हैं. और ये कहाँ पर अटैच है, टर्शरी कार्बन पर अटैच है. तो अब देखो ये टर्शरी पर है तो इसका हम देखते हैं कि जो आसानी से क्या देता है, एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन इजीली देता है. और एबेटिक एसिड इवॉल्व्स कार्बन मोनोक्साइड व्हेन हीटेड विथ कंसंट्रेटेड H2SO4. तो जब इसको हीट करते हैं कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ तो इसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है. दिस रिएक्शन इज आल्सो करेक्टरिस्टिक ऑफ ए कार्बोक्सिलिक ग्रुप अटैच टू ए टर्शरी कार्बन एटम. तो इसकी जैसे ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप टर्शरी कार्बन एटम पर अटैच है तो इसके करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज होती है, एक तो आसानी से एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन देता है और इसको जब हीट करते हैं कंसंट्रेट H2SO4 के साथ तो इजीली क्या निकलती है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है. तो ये इसकी करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है. अब बात करें इसमें दो डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं तो इसको हम चेक करते हैं कि हाइड्रोजनेशन कराते हैं इन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट लाइक प्लेटिनम पैलेडियम निकिल. तो इसके अंदर क्या बनता है, ये C20H34O2. और इसको इस वाले इसको कंपाउंड को जब गर्म करते हैं तो इसमें से CO2 निकलती है, C19H34 बनता है. और जो ये हाइड्रोकार्बन है ये किसके अकॉर्डिंग है, ट्राईसाइक्लिक टर्पीन के अकॉर्डिंग है. तो जो आप ये फॉर्मूला देख रहे हैं 19 यहाँ करेंगे तो 19 × 2 = 38 − 4 तो कितना निकल कर आएगा, 34. तो ये क्या है, ट्राईसाइक्लिक टर्पीन है. इन एबियोटिक एसिड बोथ डबल बॉन्ड्स आर इन कॉन्जुगेशन. और जो जो दो डबल बॉन्ड है वो किस में होते हैं, कॉन्जुगेशन में. तो इस किस से प्रूव कर सकते हैं, बाय द हेल्प ऑफ यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी और यूवी स्पेक्ट्रम. तो इसका जब यूवी स्पेक्ट्रम लेते हैं तो लैम्डा मैक्स इस पर इसमें आती है 238 नैनोमीटर पर. तो इसकी वैल्यू को हम देखते हैं यहाँ पर, ये कौन सी है, इसका बेस वैल्यू क्या है, हिट्रो एनुलर कॉन्जुगेटेड डाइन सिस्टम है. तो हिट्रो एनुलर का जो बेस वैल्यू होती है 215. अब देखें यहाँ पर इसमें रिंग रेजिड्यू कितना है, 1, 2, 3, 1 हीयर 1 हीयर 1 हीयर, 3 रिंग रेजिड्यू. और 1 रिंग रेजिड्यू की जो वैल्यू कितनी होती है, +5, तो कितनी हो गई, 15. और इसमें 1 एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट है तो इसका +5 जोड़ दिया. और 1 इस जो रिंग के लिए, दिस डबल बॉन्ड इज एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड. सो 1 दिस सिस्टम है 1 एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड, सो वी एड +5. तो टोटल द वैल्यू और आर 240 नैनोमीटर. तो कैलकुलेटेड वैल्यू एंड एब्जर्व वैल्यू आर अप्रोक्सीमेटली इक्वल. सो टू डबल बॉन्ड्स इन एबेटिक एसिड इन कॉन्जुगेशन इट इज कन्फर्म बाई यूवी स्पेक्ट्रम. नाउ वी डिस्कस कार्बन स्केल्टन ऑफ एबेटिक एसिड. तो एबेटिक एसिड रेटिन स्ट्रक्चर. When abetic acid dehydrogenated
डिहाइड्रोजनेशन इन प्रेजेंस ऑफ सल्फर और सेलेनियम, देन रेटिन फॉर्म। और जब रेटिन का ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनती है, और सेकेंडरी स्ट्रक्चर इन प्रेजेंस ऑफ पोटेशियम परमैंगनेट एंड KOH, इसमें बेंजाइलिक रीअरेंजमेंट होता है, और बेंजाइलिक रीअरेंजमेंट के बाद में थर्ड स्ट्रक्चर इसमें आती है। और जब इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं थर्ड स्ट्रक्चर का, तो जो ये होल जो साइड चेन है ये किस में कन्वर्ट हो जाती है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाती है, और कन्वर्ट किस में हो गई, फोर्थ स्ट्रक्चर में। और आगे इसका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में इसकी रिएक्शन करवाते हैं, तो यहाँ से क्या हो जाता है, जो साइकिल है साइकिल ओपनिंग हो जाता है, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होता है, और ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप। तो इसमें जो फिफ्थ स्ट्रक्चर बनती है, फिफ्थ स्ट्रक्चर फॉर्म्ड ए साइक्लिक एनहाइड्राइड एंड फोर डिड नॉट गिव। तो ये इसमें यहाँ पर जो फोर में है, यहाँ पर जो थ्री कार्बोक्सिलिक ग्रुप तो है नहीं, और इसमें वन कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, जब टू कार्बोक्सिलिक ग्रुप जब नज़दीक आते हैं तो इसमें क्या बनेगा, जब हीट करेंगे तो एनहाइड्राइड बनता साइक्लिक। तो फिफ्थ जो स्ट्रक्चर है वो एनहाइड्राइड देती है, तो इसमें क्या होगा, वन कार्बोक्सिलिक ग्रुप इन फोर्थ मस्ट बी ऑर्थो टू द सेंटर रिंग। तो ये सेंटर रिंग के क्या है, ऑर्थो है रिंग। दिस कार्बोक्सिलिक ग्रुप इज डिराइव फ्रॉम एन एल्काइल ग्रुप इन रेटिन एंड सो वन आर ग्रुप मस्ट बी प्रेजेंट एट पोजिशन वन। तो यहाँ पर इसमें क्या है, वन पोजिशन, इसमें वन ग्रुप प्रेजेंट है, और यहाँ पर जैसे हमने किया था ना इसका बेंजाइलिक रीअरेंजमेंट, तो यहाँ पर जो मेथिल था कन्वर्ट किसमें, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो एबियोटिक एसिड है उसमें जो कार्बन स्केल्टन ये किसका होता है, रेटिन स्ट्रक्चर इसमें होती है। तो ये इस कन्फर्म हमने इससे किया है आगे इन रिएक्शन से। द प्रेजेंस ऑफ आइसोप्रोपाइल ग्रुप एट पोजिशन सेवन इन एबियोटिक एसिड। तो इसके लिए रिएक्शन है, जब इसकी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन करवाते हैं तो इसमें फोर आइसोप्रोपाइल बाइफेनिल ये बनता है, और इसका जब ऑक्सीडेशन कराते हैं तो बाइफेनिल फोर कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, जो इसको प्रूव कर रहा है कि जो आइसोप्रोपाइल जो पार्ट है वो सेवन पोजीशन पे प्रेजेंट है। और कार्बोक्सिलिक ग्रुप इन एबियोटिक एसिड प्रेजेंट एट C4 इट इज कन्फर्म बाई रुजिका इन 1920। अब बात करें इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री की, जो एबियोटिक एसिड है इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री में क्या करें, इसमें थ्री किरल कार्बन है, एक तो C4 हियर एंड C10 एंड C9। इन मोर स्टेबल फॉर्म ऑफ एबियोटिक एसिड C10 मैथिल ग्रुप एंड C9 हाइड्रोजन आर ट्रांस टू ईच अदर, द स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ ट्रांस टू ईच अदर। तो ये C10 हो गया, और ये C9 और ये C4। तो जो मैथिल ग्रुप है C10 का और C9 का, जो मैथिल और ये एक दूसरे के क्या है, जो मोस्ट स्टेबल कॉन्फिग्रेशन में ट्रांसपोजिशन पर इसमें प्रेजेंट है। तो इसकी जो स्टीरियोकेमिस्ट्री है वो स्टॉर्क ने 1956 में इसको एक्सप्लेन किया था। तो इसमें थ्री किरल कार्बन है, और जो मोस्ट स्टेबल कॉन्फिग्रेशन में C10 और C9 में मैथिल और हाइड्रोजन एक दूसरे के ट्रांसपोजिशन पर प्रेजेंट है। अब बात करें जैसे इसके सिंथेसिस की, एबियोटिक एसिड की, तो मैंने यहाँ पर आपके सामने ये लिया है बायोसिंथेसिस। तो हम बायोसिंथेसिस कर रहे हैं जेरेनिल डाइफॉस्फेट का बायोसिंथेसिस करते हैं, और एबियोटेडिन सिंथेस एंजाइम की प्रेजेंस में। तो इसमें कोपोलिल डाइफॉस्फेट और आगे पिमेरिनिल कैटाइन फॉर्मेशन होता है, और आगे ये किस में बदल जाता है, एबियोटेडिन एंड फिर आगे इसमें एबियोटिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, और ये आगे इसकी फॉर्म बनती है। इसमें मोस्टली एबियोटिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर ये प्रोसेस भी आपके सामने इसमें कंसिडर है। तो आज हमने इसकी बात की हमने एबियोटिक एसिड, तो मेनली जो एबियोटिक एसिड्स हैं ये कॉनिफर जो प्लांट होते हैं उनका रेजिन जो एसिड्स है या रेजिन ऑयल है, और उससे जो रोजिन का फॉर्मेशन होता है, तो रोजिन से ये बनता है। तो रोजिन क्या है, एक ब्लैकी क्रिस्टलाइन इस टाइप का जो सॉलिड पार्ट होता है, जो रेजिन ऑयल होता है उसको लिक्विड को जब सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं तो उस टाइम ये बनता है। तो इससे इसकी कई सारी इसकी प्रॉपर्टीज़ है, एप्लीकेशंस है, जिसकी हमने आज डिस्कशन किया है, और आई होप आपके ये अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।